ये जो मैंने बोया बाय M1 माइक जो मैंने अमेज़ोन से ऑर्डर किया था वो फाइनली मेरे पास आ चुका है और ये एक्चुअली एक दिन पहले ही आ गया है। तो अब मैं इसको खोलूँगा और इसके अंदर की इसमें जो जो सामान आता है वो सब आपको मैं दिखाने वाला हूँ। और इसकी जो साउंड क्वालिटी है, जो इसकी साउंड रिकॉर्डिंग है, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। इसकी साउंड टेस्टिंग भी हम करेंगे, तो इसकी अनबॉक्सिंग वीडियो भी आएगी, देखिएगा ज़रूर।